एबे आंचलिक पाणीपाग तरफ जहाँ बड़ खबर बर्तमान सामना को आसूची एक बड़ धरण वर्षा 24 घंटा भितर घूर्णिबल नेब लघुचाप रूप। तो से विषय में प्रथम जाना पूर्व आम चैनल को लाइक शेयर छोड़े सब्सक्राइब करी बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर रखता जहाँफल कि आम जेकोसी लेटेस्ट अपडेट पाणीपाग विषय सूचना अपडेट करूँ आपण सर्वप्रथम भिडियो पहुंच पार। तो फ्रेंड्स चलते देखिए अपडेट कौन रही है। सूचना रही आसूची आउ एक लघुचाप दक्षिण बांग्लादेश और संलग्नवर्ती गांगेय पश्चिमबंग उपर एक घूर्णिबलय सृष्टि होती। यह समुद्र मध्यभाग को 4.5 किलोमीटर उच्चता जाए व्यापी अच्छी। यार प्रभाव में एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि संभावना रही। आसंता 24 घंटा भितर गांगेय पश्चिमबंग उपर लघुचाप सृष्टि हो पारे, तेणु आपण मैंने सतर्क रुहतु। सेपटे घूर्णिबलय प्रभाव में राज्य में वर्षा लगी रही। आसंता 3 दिन पर्यंत राज्य में विभिन्न स्थान में हालुकारु मध्यम धरण वर्षा लगी स्थाने स्थाने प्रबल वर्षा संभावना रही। आज 6 जिला मयूरभंज, केन्दुझर, सुंदरगढ़, देवगढ़, संबलपुर और झारसुगुड़ा येलो वार्निंग जारी होती। 16 तारीख 5टी जिला और 17 तारीख 4टी जिला को येलो वार्निंग जारी रही। आपण मैंने सतर्क रुहतु एवं यही आम लेटेस्ट पाणीपाग सूचना और वर्षार समस्त अपडेट पाइबापी आम चैनल को सहित जोड़ी रुहतु और सर्वप्रथम आम चैनल को सब्सक्राइब करी बेल आइकन प्रेस कर ऑल ओवर क्लिक कर रखता जहाँफल कि हम लेटेस्ट पाणीपाग सूचना और वर्षार सूचना आपण सर्वप्रथम पहुँच पार। तो फ्रेंड्स रोज ब्यूरो रिपोर्ट जब पोर्टाल।